याद रखना, हर चीज के पीछे मेहनत नहीं होती, बहुत सारी चीजों के पीछे दुआ भी होती है। कभी माँ के हाथ उठे थे, उसने कहा था अल्लाह मेरे पुत्र नूं इन्ना दई इद को सांभे आना जाए। कभी बाप ने कहा था कि इसने मेरी खिदमत की है, भूखा नहीं मरेगा कभी भी। वो कभी जो इल्तजा है, वो दुआ है, वो जो बरकत है तुम्हारे घर में, वो जो बूढ़ों के साथ तुम्हारा रवैया आला तरीन होना चाहिए, उस पर यार नए सिरे से गौर करने की जरूरत पड़ गई है।